अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम दिखाने वाले हैं सैमसंग A50 का अनप्लग चार्जर प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं। दोस्तों, आज मैं स्टेप बाय स्टेप यही दिखाने वाला हूं। आप देख सकते हैं इसका मॉडल नंबर सैमसंग गैलेक्सी A50। तो दोस्तों, वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। ये देख सकते हैं दोस्तों, इसका प्रॉब्लम यही है। इसका प्रॉब्लम चार्जर लगाने के बाद अनप्लग चार्जर दिखा रहा है। तो ये प्रॉब्लम को इंशाल्लाह मैं आज स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करके दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, पहले हमको जो करना है, ये जो चार्जिंग बोर्ड है, ये चार्जिंग बोर्ड हमको निकाल के अच्छा से हमको पहले क्लीन करना है। दोस्तों, क्लीन करने के बाद भी ये प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं होगा तो हम नेक्स्ट स्टेप में जाएंगे। हमारा बोर्ड पूरा क्लीन हो चुका है। अब हम लगा के चेक करके देखेंगे। नहीं होगा तो हम नेक्स्ट स्टेप में जाएंगे। अब हम चार्जर लगा के देखेंगे। दोस्तों, आप देख सकते हैं हमारा प्रॉब्लम इंशाल्लाह सॉल्व हो गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।